हाय व्हाट्सअप गाइस, मैं अंकित आप सबका वेलकम करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑल अबाउट स्मॉल बर्ड में। आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे, अपने बर्ड्स का भी बहुत अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, काफ़ी कमेंट्स मुझे कुछ भाई कुछ जो सेटअप्स जिन्होंने शौक के बेसिस पे लगा रखे या जो जो प्रोफेशनली फार्मिंग कर रहे हैं या उसकी ट्राई कर रहे हैं, मतलब अभी प्रोफेशनली तरीके से जो है फ्रिंच बर्ड्स या कोई भी जो स्मॉल बर्ड्स है उनको जो है पालना स्टार्ट कर रहे हैं तो उनकी काफ़ी जो है मुझे व्हाट्सएप पे मैसेजेस आते हैं और काफ़ी भाई मुझसे कॉल करते हैं, पूछते हैं कि भाई सर्दियों में जो है उसकी केयर हम किस तरीके बर्ड्स की केयर किस तरीके से करें जिसके कारण जो है हमारे बर्ड्स बीमार ना हो और हम उनसे अच्छी ब्रीड ले सकें। तो फ्रेंड्स, मैं आप सबको बता दूं कि उसकी जो वीडियो है एक वीडियो में डाल चुका हूं अपने लास्ट वाली जो वीडियो थी, आप वो वाली वीडियो देख सकते हैं। उसकी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ये आई बटन पे आपको यहाँ पे दिख जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स, वो वाली वीडियो आप देख सकते हो, उसमें मैंने प्रॉपर डाइट बताया है, मेडिसिन वगैरह बताया, केयर किस तरीके से करना है, वो चीज़ें बताई है। बट फ्रेंड्स, आज के जो वीडियो का टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है फ्रिंच बर्ड के केयर के ऊपर। यानी फ्रेंड्स, आप सब जानते ही होंगे, जो नए भाई है जो नए नए अभी बर्ड्स पालना स्टार्ट कर रहे हैं वो लोग भी जानते होंगे कि फ्रिंच बर्ड्स जो है उनके वैसी कोई अदर प्रॉब्लम नहीं होती, बट उनकी जो प्रॉब्लम होती है उनको ठंड से बचाना होता है। अगर आपने उनको ठंड से बचा लिया तो वो काफ़ी अच्छी ब्रीड करते हैं, बजरी से मुकाबले वो काफ़ी अच्छी ब्रीड भी करते हैं और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी आपको दे के जाते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक वही होने वाला है कि आप अपने फ्रिंच बर्ड्स को किस तरीके से सेफ रख सकते हैं सर्दियों में। तो फ्रेंड्स, मैं आज वही बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है आपको अपने सेटअप को जो है अच्छे से कवर करना है। जैसे मैं आपको दिखाऊं, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो विंडो है मैंने इसको अच्छे से पॉलीथीन से जो है कवर कर दिया है और रात के टाइम पे ये आप देख सकते हैं ये जो चादर है ये भी मैं अच्छे से डाल देता हूँ। वो देखिए फ्रेंड्स, उस तरफ भी एक विंडो है, उसको भी मैं अच्छे से कवर कर रखा हूँ। और साथ ही साथ जो है दिन के टाइम पे जो है ये इस तरीके की पॉलीथीन लगे होने के कारण जो है ट्रांसपेरेंसी होने के कारण या धूप जो है अंदर आ पाती है, रोशनी अंदर आ पाती है और सेटअप अच्छा खासा गर्म रहता है। और रात को ये सब पर्दे में गिरा देता हूँ। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ आपको जो करना है, ये देख सकते हैं ये जो बल्ब है, इस तरीके के बल्ब आपको अपने सेटअप के अकॉर्डिंग, यानी अगर आपका सेटअप छोटा है तो उसमें एक बल्ब जलाइए, अगर बड़ा है तो उस हिसाब से आप अपने हिसाब से जैसे भी बल्ब आपको लगे कि 100 वाट 200 वाट जो भी बल्ब आपको लगाने हो उस तरीके से बल्ब आपको लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो बल्ब है ये बिल्कुल केज से सटा के यानी केज के पास नहीं लगाना, थोड़ा दूर रखना है ताकि रोशनी के साथ साथ आपका पूरा सेटअप गर्म रहे। किसी एक प्रॉपर केज को अगर आपको प्रॉपर केज में जो बर्ड्स है उनको अगर आपको गर्मी देनी है तो उसको इतने बड़े, जैसे ये 100 वाट का है या 200 वाट का जो भी आप लगा रहे हैं उनके लिए 40 वाट का या 50 वाट का बल्ब लगाइए। अगर आप 100 वाट का बल्ब लगाएंगे किसी पर्टिकुलर केज को गर्म करने के लिए तो वो बहुत ज़्यादा हीट प्रोवाइड करेगा, जिसके कारण आपके बर्ड्स जो है मर भी सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये चीज़ें आप अपने ध्यान रखिए। और फ्रेंड्स, आपको एक छोटी सी चीज़ और बता दूं, अगर आप अपने बर्ड्स को जो है कंगनी वगैरह जैसे अभी दे रहे हैं तो उसमें जो है आप थोड़ा सा उनको ट्राई कीजिए कि आप जो है उसमें ब्लैक सीड यूज़ कीजिए। जो आप जैसे जानते होंगे कंगनी वगैरह आप अपने बर्ड्स को देते हैं उसमें हल्का सा, यानी 1 kg अगर आप कंगनी ले रहे हैं तो उसमें आप 100 ग्राम, मैक्सिमम 100 ग्राम, आप इससे कम डालेंगे 50 ग्राम से ऊपर डालेंगे चलेगा, बट 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं डालिए, ठीक है। ये जो है आपके बर्ड्स को बहुत अच्छे से गर्म रखेगा अंदर से भी, तो उसके कारण जो है आपके बर्ड्स अंदर से भी गर्म रहेंगे और बाहर से गर्म रखने के लिए आप जो है ये सब चीज़ें जो मैंने आपको बताई है बल्ब वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और पास में बना बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ उसकी डायरेक्ट नोटिफिकेशन जो है आपके पास पहुंच जाए। तो ये फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरे जो जावा है, ये जावा की एक छोटी सी कॉलोनी है, मेरे पुराने जो व्यूवर्स हैं उनको पता होगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, जावा की पुरानी कॉलोनी, इसमें अच्छी प्रोग्रेस आई हुई है, प्रोग्रेस भी आपके साथ शेयर करेंगे। और ये जो है फ्रेंड्स मेरे फ्रिंचेस है, फ्रिंचेस में भी काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस आई हुई है, बट फ्रिंचेस की प्रोग्रेस मेरे टाइम ना मिलने के कारण और मैं अपने बर्ड्स को डिस्टर्ब ज़्यादा नहीं करना चाहता, इसके कारण जो है इनको डिस्टर्ब नहीं करता, बाकी इनकी प्रोग्रेस में इसी कारण से नहीं दिखाता। बाकी फ्रेंड्स, प्रोग्रेस काफ़ी अच्छी आई हुई और ये मेरा पूरा सेटअप है। अभी आप देख सकते हैं मौसम ख़राब होने के कारण मैंने पर्दे तो मेरे 24 घंटे बंद ही रहते हैं और मौसम ख़राब होने के कारण जो है मेरे ये लाइट भी जल रहे हैं।